Hello everybody, my name is Niyatii N Shah. I am your GOQII coach and today's class is Sexuality Matters, and today's topic we are discussing is the most sought after. A lot of people are searching for it, and few of them have been successful, few of them have not been successful yet. So let's figure some realities, whether it's a myth or a reality, about the G-spot. Okay, so if anybody is there, which is of course, I can see a lot of people coming live. Please send me a hi, hello, good morning, how are you, Niyati, a thumbs up. Something, so one, two reasons. One, we know that who are we interacting with, and two, pata chale ki comment section chal raha hai hamara, and there's no other technical glitch to that. So please send me some thumbs up, hi, hello, it will really, really help me. Okay, so that's one. And a couple of instructions, I would say, so one is whenever you're writing a comment or a question to me, let it be regarding the topic we are discussing today. It just keeps me also focused, and it is just fair to, you know, talk about today's topic because we have only few minutes to discuss about it. All right. So please, jo bhi aapke questions hain ya comments hain, make sure ki wo aaj ke topic pe ho. Thank you, Sandeep. Good morning. तो वो एक है. दूसरा, अगर आपके पास कोई क्वेश्चन हो और आप यहाँ नहीं पूछना चाहते हैं, डेफिनेटली आप अरीना पे आके मुझसे बात कर सकते हैं. आई माइट टेक अ कपल ऑफ डेज टू कम बैक, बट आई विल रिप्लाई बैक टू यू. ओके, सो दैट्स माई प्रॉमिस टू यू. तो गुड मॉर्निंग विशाल. और रेडी आज के टॉपिक के लिए? एक चीज़ और भूलनी नहीं है आपको. ओके, ना ये तो है ना, भूलना ही नहीं है. सो द पॉइंट इज कि जितने आप हाथ मुझे देंगे, जितने आप लाइक करेंगे इस पोस्ट को, हमें भी प्रोत्साहन मिलता है अच्छा करने का, टू गिव इन द बेस्ट, बिकॉज वी नो दैट पीपल आर लाइकिंग इट. सो माय रिक्वेस्ट टू यू इज़ कंटिन्यूसली, इफ़ यू कैन, एंड इफ नॉट, इफ़ यू कैन, ऑफ कोर्स यू कैन, बट इफ़ यू थिंक और थिंक, यस, एंड सेकेंडली आपको एक फीडबैक मिलेगा, जहाँ पे फीडबैक मिलेगा, आपको एक क्वेश्चन stars will come later, and give me the stars I deserve, and if there is any comment you can add in, it could be a single word, it could be a sentence, it could be a suggestion, it could be anything, but try giving that, because aapke feedback pe hi either I can improve myself or at least I know that I'm doing a good job. So thank you, Mary. I will be speaking in both languages. We have a very wide audience, jo Hindi or English, you know, it's going to be a combination. If there's anything that probably not followed, please ask me. I will be more than happy to repeat it in the language that you prefer, but I will be speaking in both the languages. Okay, so shuru kare it. So haath se upar ja rahe hain, thank you. Video ke sath shayad sirf network ka issue ho sakta hai Sandeep, and I'm hoping we've tried our best. Right now my wifi is on a complete full scale, and so it shouldn't happen, just in case some of these things are not in our hands, you know. But hopefully, fingers crossed. Okay, let me start the topic now. Ab jab hum baat karte hain G-spot ki, okay, to kafi sari theories hain jo bahar hain. Issues with video playback is fast forwarded. Let me see what I can do from here, because yahan pe sab theek lag raha hai, and I don't know, or maybe I'm talking very fun. So I think even the network speed wants me to go faster, ki jaldi ye topic hame pata chale ki ye G-spot hota kya hai. So if if it's playing well now, could you please put in that comment for me ki haan Niyati, ab tum insaan lag rahi ho, robot nahi lag rahi ho, playback speed theek ho gaya hai, kuch to bol do. So just GOQII, you know, even as coaches, again issue. Oh, come on guys. आई होप ये ठीक हो जाए, मुझे आज का टॉपिक लेना था. यू लुक ह्यूमन. ओके, थैंक यू, थैंक गॉड आई लुक ह्यूमन नाउ. ग्रेट ग्रेट ग्रेट. आई थिंक इट विल बी फन इफ आई कुड ऑल्सो सी लाइक टा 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 टा, लेकिन मैं क्या बोल रही हूँ. सो एनी वेज, दैट वॉज अ डेमो.
So I hope everything's okay now, and the speed is okay, and you are understanding what I'm saying. So let me get on to the topic. फिर भी एक feedback दे देना in case अगर कोई problem है तो. So G-spot, ये G-spot कहाँ है, कैसे पता चले, you know, where is the G-spot and how will I know if I have hit the G-spot or I am stimulating the G-spot. कैसे पता चले कि हाँ मुझे ये मिल गया है और मैं उसी को you know stimulate कर रहा हूँ या कर रही हूँ. And whether my partner is enjoying the G-spot or not. क्या मेरा partner G-spot enjoy कर रहा है, कर रही है या नहीं. So let us figure out पहले कि ये G-spot है कहाँ, ठीक है. Thank you Jayesh. Hello, good morning Junaid. Thank you Sandeep for the continuous feedback. So thank you everybody. Good morning. Okay, so पहले, so I will be showing you diagram to give you a little bit of understanding कि ये G-spot कहाँ होता है. एंड ऑफकोर्स मेरे हाथ तो चल ही रहे हैं जादू करने के लिए, सो आई विल टेल यू एग्जैक्टली हाउ टू गो अबाउट इट. ओके, तो ये आइडिया ऑफ G-spot आया एक बुक से जो जिसका नाम भी द G-spot था, बाय लडास, विपल एंड पेरी, जो पब्लिश हुआ था 1982 में. लेकिन 1950 में एक एमडी थे जिनका नाम है अर्नेस्ट ग्राफिनबर्ग, उनकी, बिकॉज ग्राफिनबर्ग इज हिज सरनेम एंड जी इज द लेटर, इट टुक द नेम एज द जी स्पॉट बिकॉज ही गेव दिस आइडिया ऑल अबाउट द जी स्पॉट. ओके, ही वॉज द वन हु इज क्रेडिटेड एंड ही वॉज द फर्स्ट वन टू स्पेक्यूलेट अबाउट दिस हाईली सेंसिटिव एरिया इन द वुमन्स वजाइना. तो ये बोल रहे थे, ये जो एमडी डॉक्टर थे अर्नेस्ट ग्राफिनबर्ग, उनका सरनेम जी से स्टार्ट होता था, तो ये नाम जो जिन्होंने क्रेडिट लिया है कि हाँ ही इज़ द वन जो बोल रहे थे कि ये जी स्पॉट जैसी भी कोई चीज़ होती है, कोई जगह होती है वीमेन के वजाइना के अंदर, तो उनको क्रेडिट देने के लिए उनका सरनेम का जी लेके ये नाम दे दिया गया जी स्पॉट बिकॉज ही काइंड ऑफ इन्वेंटेड इट. ओके, आई डिस्कवर्ड इट आई वुड से और इन्वेंटेड, आई डोंट नो, बिकॉज अभी भी स्पेकुलेशंस हैं कि ऐसा भी कोई स्पॉट है भी या नहीं. काफ़ी सारी विमेन ने यू नो ऑब्जर्व की, हमने रिसर्चर्स ने, डॉक्टर्स ने, हम भी अपना रिसर्च करते हैं और पता चला है कि नहीं, ऐसे एरोजीनियस जोन्स हैं विमेन के वजाइना में जो बहुत सारे वहाँ पे वो स्टिम्युलेट करने से विमेन को ऑर्गेजम होता है. देर आर अ लॉट ऑफ एरोजीनियस जोन्स इन साइड द वजाइनल वॉल, ऑन द वजाइनल वॉल, विच सी द वजाइनल वॉल इट्सेल्फ हैज अ लॉट ऑफ नर्व एंडिंग, स्पेशली द फर्स्ट यू नो द फर्स्ट थर्ड, यू नो वन थर्ड ऑफ द वजाइना फ्रॉम द ओपनिंग, तो वहाँ पे बहुत बहुत सारे, दैट इज़ वेयर द प्लेजर इज फॉर द वुमन. एंड समटाइम्स इवन इन साइड द वजाइना at different spots. So no one woman can say, okay, all the women have this for sure. Not necessary. Some people are stimulated with G-spots. Some get orgasm by cervical stimulation. There is an A and there is an O. And there are different spots in the vagina, which is just 4.5-5 inches when she's aroused. So ye har ek woman pe depend karta hai ki usko kaun sa zone स्टिम्युलेट करने से उसको कौन सा उसको प्लेजर कहाँ से मिलता है, क्योंकि नॉट एवरी वुमन माइट हैव अ जी स्पॉट और बी स्टिम्युलेटेड फ्रॉम दैट जी स्पॉट. उनको शायद सर्वाइकल स्टिम्युलेशन चाहिए, या तो सर्विक्स के पीछे स्टिम्युलेशन हो सकता है, या तो जस्ट सिंपल पेनिट्रेटिव यू नो थ्रस्टिंग उनको प्लेजर देता है. For some women, penetration gives no pleasure at all till wo clitoris rub na ho. So there are different combinations and blends that a woman really, you know, looks forward to. So today we are going to focus on G-spots, that's for sure. And so I don't know how many of you are still on with me. Can somebody give me a hi? So hum shuru karte hain wapis. Yes, I'm sorry for a little bit of some technical issue going on, but we are back and we are working very hard to ensure that we reach all of you.
Even though technology is such a big boon, but sometimes, you know, you just can't help it but restart. So, aur kaun kaun hai abhi bhi ye topic ke liye hamare saath? And I want you to say, yes, Sandeep, thank you, Rajiba. Hello. So, without video also, some people are hitting like, so Raghavendra, right? So, you know what, that keeps us going. That means that I'm adding some value to you. And I cannot thank you enough. Hello, Sandeep. Thank you enough for all the love you shared to me. But now, without any further ado, let me start talking. तो मैं बोल रही थी कि किसने ये जी स्पॉट इन्वेंट किया, कहाँ से ये डिस्कवर हुआ. ठीक है, अब ये पहले मैं बता दूँ आपको कि ये जी स्पॉट कहाँ है बिफोर समथिंग एल्स कम्स बिटवीन मी एंड यू. तो ये एक स्क्रीन बनाई थी हमने. एनीवे, सो दिस इज व्हाट आई वांटेड टू शो यू. ऑलराइट, तो यहाँ पे द वुमन इज लाइंग ऑन हर बैक. ऑलराइट, एंड ओके, सो दिस इज वेयर, दिस इज हर प्यूबिक बोन. ओके, ये उनका वल्वा है वुमन का. वेन यू पुट इन अ फिंगर और द पीनस और अ सेक्स टॉय, जो उनकी ये वजाइना है, दिस पैसेज इज कॉल्ड द वजाइना, जो वल्वा से शुरू होता है और सर्विक्स तक, ये जो पैसेज है उसको वजाइना कहते हैं. और वल्वा जो बाहर का बॉडी पार्ट दिखता है उसे वल्वा कहते हैं. तो जब हम हाथ डालें या पीनस डालें तो वजाइना की ऊपर का जो वॉल है, व्हेन शी इज लाइंग डाउन ऑन हर बैक, वहाँ पे यहाँ पे ये स्पॉट होता है. सो जस्ट मे बी एन इंच और एन इंच एंड अ हाफ इन साइड on the upper wall of the vagina, यहाँ पे ये G-spot होता है. You getting it? So this is the vagina from the beginning, यहाँ से लेके यहाँ तक. This is the cervix and this is the uterus. This is the anus. Oopsie. तो यहाँ पे ये होता है G-spot. So it is said that most of the women can feel the G-spot, but it is not necessary. So theories are different than what actually the women feel, and it is not necessary that every woman has found out where her G-spot is. काफी लोग try करते हैं ये, you know, ऐसे कुछ diagrams देख के या तो सुन के, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि यही स्पॉट पे हो, थोड़ा आगे पीछे हो सकता है. सो यू हैव टू फिगर के यहाँ पे, सो देर आर अदर स्पॉट्स विच आई वॉज टेलिंग यू, जो ये वॉल पे हो सकता है, यहाँ पीछे हो सकता है, सर्विक्स पे हो सकता है. सो देर आर डिफरेंट वॉल्स अराउंड, आई मीन वॉल्स तो है ही हैं, बट डिफरेंट स्पॉट्स वेयर द स्टिम्युलेशन को, जहाँ पे स्टिम्युलेट करने से द वुमन विल फील ऑर्गेजमिक एंड दैट गिव्स हर अ फुल बॉडी ऑर्गेजम. फुल बॉडी उनको ऑर्गेजम मिलता है. सो दिस वॉज जी स्पॉट. अब ये इसका कोई एविडेंस है या नहीं, नहीं, ऐसा कोई एविडेंस रिसर्चर्स या साइंटिस्ट या डॉक्टर्स को नहीं मिला है, क्योंकि पूरी वजाइनल वॉल वो, सो रिसर्चर्स बेसिकली से कि जो पहले का 1/3 पार्ट है वजाइना का, सो इफ दिस इज द वजाइना, यू नो द वल्वा से सर्विक्स तक, तो ये जो 1/3 पार्ट है ये सबसे ज़्यादा सेंसिटिव होता है, प्लेजर यहाँ पे होता है. लेकिन 100% मैनी वुमेन हैव कम बैक विद द फीडबैक के देर आर डिफरेंट स्पॉट्स इन देयर वजाइना वेर दे डू फील एरोटिक, वेर दे डू फील द, यू नो, द एक्साइटमेंट बाय स्टिम्युलेटिंग इट, और वहाँ से उनको ऑर्गेजम डेफिनेटली महसूस हुआ है. सो देर इज नो पर्टिकुलर करेक्ट प्लेस जो बोले कि हाँ यही जी स्पॉट है और हर वुमन का जी स्पॉट यहीं होता है. सो नॉट नेसेसरिली. ओके, there are nerve endings concentrated on different parts of the vaginal wall. As I was saying, the woman's vagina is anywhere from 2.5 to 3 inches when she's not aroused, when she's normal, you know, arousal nahi hai. Lekin when she gets aroused, okay, usko jab desires hoti hai, usko jab man karta hai, jab mood mein aati hai, agar hindi mein bole to, that time the vagina and there is a cervix, right? So the uterus kind of pulls back. Okay, so the uterus kind of pulls back and makes more space. अब मेरी उंगली तो नहीं बढ़ेगी, बट मेक्स मोर स्पेस फॉर द वजाइना एंड द वजाइना इलोंगेट्स. तो वो 2.5-3 इंच से वो ऑलमोस्ट 4 या 5 इंच तक लंबी हो जाती है वजाइना. ओके, बिकॉज इट नोज इट हैज़ टू फिट इन अ पीनस. तो मोर देन 5 इंचज आई डोंट नो, बट
on a general platform, on a general observation, 4.5 to 5 inches tak vagina elongate hoti hai. So everybody who thinks that size matters, or 6 and 7 and 8 inches to hona hi chahiye penis, so let me tell you, not necessary. It is the art of love making that makes a woman, attain her or achieve her orgasm. Sirf size pe depend nahi karta hai. Of course, cervical stimulation se agar usko orgasm mehsoos hota hai, to yes, at least penis ko cervix tak pahunchne ka size shayad, you might need it. But it is not necessary every time to use your own organ. It could be a sex toy or your, something which is not harmful to her, but it could be something else, all right? So don't get so pressured with your own size. The idea is to give pleasure. So wo focus mein rakke, it does not matter, really. I mean, aapka agar lovemaking ka art hi itna acha hai, then why not? So dono ki conditioning ko yahan pe, I would like to mention, even the woman, don't think ki sirf penis अगर बड़ा है तो ही मजा आएगा ऐसा जरूरी नहीं है सो देयर आर लॉट ऑफ थिंग्स हम अपने आप को भी तो एक्सप्लोर नहीं करते हैं वुमेन सो वी हैव टू एक्सप्लोर आवरसेल्व्स टू नो दैट व्हाट आर द डिफरेंट स्पॉट्स ऑन आवर बॉडी दैट वी लाइक इफ समबडी स्टिम्युलेट्स और इफ समबडी करेसेस अस और यू नो हाउ कैन वी बिकम मोर अराउज्ड हमें कैसे मूड बनता है हमारा कैसे मूड बनता है हमें कैसे डिजायर ऐसे होती है ऑफकोर्स जो इंटरनल है वो तो है ही लेकिन पार्टनर ऐसा क्या करे कि आपको अराउज हो यू फील सेक्सुअल अबाउट इट यू आर अराउज्ड ओके तो ये हमें पता करना है तो अगर हमें ही पता नहीं है तो हमारे पार्टनर को कैसे पता चलेगा सो जी स्पॉट का ये है ना जी स्पॉट इम्पॉर्टेंट क्यों है इवन दो वी नो कि इसका कोई एविडेंस नहीं है और किसी को मालूम भी नहीं है कि ये रियलिटी है या सिर्फ कोई तो जोन है ऐसा वजाइना में जो प्लेजर दे रहा है कुछ कुछ वुमेन को बट इट इज़ वाइडली एक्सेप्टेड बाय मेनी वुमेन अराउंड द वर्ल्ड जैसे मैं बता रही थी काफ़ी वुमेन ने बताया है कि येस दे हैव एक्सपीरियंस्ड द जी स्पॉट सो कीपिंग दैट इन माइंड वी विल टेक इट एज लाइक ओके देर इज़ अ जी स्पॉट एंड इट डज एग्जिस्ट फॉर फ्यू वुमेन मैनी वुमेन फिर प्रॉब्लम यहाँ आती है जब कोई विमेन अपना जी स्पॉट डिस्कवर नहीं कर पाती और द प्रॉब्लम अराइजेज व्हेन अ वुमन कैन नॉट फिगर वेयर हर जी स्पॉट इज और कैन नॉट फील दैट स्टिम्युलेशन वेयर द जी स्पॉट इज सो शी फील्स इनएडिक्वेट शी फील्स आई डू नॉट हैव दैट पार्ट विच कुड हैव गिवन मी द ऑर्गेजम उसे ये लगता है कि मेरे पास जी स्पॉट नहीं है इसका मतलब कि मुझे वो ऑर्गेजम कभी भी महसूस नहीं होगा इट इज़ रॉन्ग इट इज़ नॉट लाइक दैट हर एक वुमेन के लिए उसका जी स्पॉट अलग अलग जगह पे है जी ए ओ सी आप जो बोलो वो एंड वाई आर वी फोकसिंग ओनली ऑन वन थिंग जो हमें हाँ ठीक है आज सुनाई दिया आज पढ़ाई दिया आज किसी ने बात निकाली सो लेट्स गेट एडुकेटेड ऑफ ऑल द डिफरेंट वेज यू कैन रियली रियली यू नो अचीव एन ऑर्गेजम तो ये ज़रूरी है समझना कि कोई एक स्पॉट नहीं है कितने सारे ऑर्गेजम्स के स्पॉट्स हैं बॉडीज में बॉडी पे और कितने सारे डिफरेंट डिफरेंट वेज हैं वो ऑर्गेजम को एक्सपीरियंस करने के लिए तो इट इज़ इम्पॉर्टेंट कि कोई हमने टॉपिक क्यों चुना जी स्पॉट का क्योंकि बहुत सारी बातें हो रही हैं बाहर तो ये जी स्पॉट है भी या नहीं और ये होता क्या है और ये कहाँ है दोज आर द फर्स्ट क्वेश्चंस आई वांटेड टू एड्रेस टुडे व्हिच आई हैव ऑलरेडी सो वी वांट यू टू अंडरस्टैंड कि ऐसा कोई स्पॉट है डेफिनेटली है लेकिन ज़रूरी नहीं है कि होना ही चाहिए दैट्स वॉट आई वॉन्ट टू रीच आउट टू यू एंड टेल यू अबाउट ओके सो जस्ट बी ओके विद हु यू आर एंड फिगर आउट वॉट इज़ योर taste and how you are going to get an orgasm. That is more important than going by the textbook or, people writing articles about it. काफी women ने ये भी कहा है कि while the man has penetrated, sucking on the nipples make her more excited or rubbing the clitoris makes her more excited. तो काफी women ने और औरतों ने ये कहा है कि जब भी
कोई मर्द उनमें एंटर करता है, पेनिट्रेट करता है, उससे ज़्यादा उनको ऑर्गेज्म और एक्साइटमेंट तब होती है जब निपल्स को यू नो सक किया जाए, या तो यू पिंचिंग इट, यू बेसिकली स्टिम्युलेटिंग द निपल्स, निपल्स को आप स्टिम्युलेट कर रहे हैं, या तो क्लिटोरिस को स्टिम्युलेट कर रहे हैं, तो ये ब्लेंड जो होता है उससे उनको ऑर्गेज्म महसूस होता है, नॉट ओनली पेनिट्रेशन. एंड मोस्ट ऑफ द वीमेन हैव स्पोकन अबाउट क्लिटोरल स्टिम्युलेशन. सबसे ज़्यादा ऑर्गेज्म वीमेन को, सबसे ज़्यादा वीमेन को ऑर्गेज्म क्लिटोरिस स्टिम्युलेट करने से हुई है, नॉट द पेनिट्रेशन. तो हम फोकस इंटरकॉर्स पे करते हैं कि वो इम्पॉर्टेंट है, पेनिट्रेशन इम्पॉर्टेंट है, साइज इम्पॉर्टेंट है, लेकिन एक्चुअली द येस दैट इज़ इम्पॉर्टेंट फॉर रिप्रोडक्शन, कि एटलीस्ट सीमेन पहुँचे, सीमेन इजैक्यूलेट हो वजाइना में और स्पर्म्स फेलोपियन ट्यूब्स में पहुँच पाए प्रेगनेंसी के लिए, लेकिन प्लेजर के लिए इट इज़ नॉट इम्पॉर्टेंट. तो आप है ना, इफ़ यू आर हैविंग सेक्स फॉर अ बेबी देन फोकस ऑन दैट, बट मेक श्योर द स्पर्म काउंट इज़ गुड, यू आर हेल्दी, यू टेकन रेस्ट, द टेम्परेचर अराउंड यू, वो एक अलग सेटिंग हो जाता है. लेकिन अगर आप प्लेजर के लिए कर रहे हैं तो फिर सेटिंग अलग होता है. फिर ये साइज और यू नो ब्रेस्ट साइज और ऐसा ही होना चाहिए और वैसा ही, इट डजंट होल्ड इम्पॉर्टेंस. तो ये ऐसी वाली बात है, जो शादी हो रही है तब मंडप चाहिए, लोग चाहिए, पंडित चाहिए, कपड़े चाहिए, वो सब एक सेटअप होता है शादी को एक्सपीरियंस करने के, शादी होने के लिए. अब तो वो भी नहीं होता है, बट आई एम जस्ट सेइंग देयर इज़ अ डिफरेंट सेटअप. लेकिन अगर एनिवर्सरी है तो क्या वापस मंडप बांधोगे, वापस लोगों को बुलाओगे, वापस शादी करोगे, वापस फेरे लोगे? नहीं ना. तो वहाँ पे फोकस अलग होता है एनिवर्सरी पे. तो वैसे ही इफ़ यू आर मेकिंग अ बेबी, देन येस वेदर द पीनस इज एंटरिंग करेक्टली, वेदर द स्पर्म काउंट इज ओके, वेदर द सीमेन इज हेल्दी, वो सारा आता है. लेकिन प्लेजर देने में तो कितने सारे वेज और यू नो आइडियाज़ होते हैं. ज़रूरी नहीं है कि हर टाइम प्लेजर के लिए पेनिट्रेशन हो. सो रिलैक्स ऑन दैट बिट, इतना स्ट्रेस मत लीजिए. उसकी वजह से आधे लोग की सेक्सुअल लाइफ इज़ गोइंग डाउन द ड्रेन. ये जी स्पॉट ढूंढने में यू नो टाइम निकल जाता है. वो अच्छा आज तो मैंने ओ स्पॉट का पता चला है, आज तो चलो नियति नियति कुछ तो ओ ए बोल रही थी, गूगल करो, पता करो कहाँ है और लग जाओ एक्सपेरिमेंटल. यस इट इज़ हेल्दी टू एक्सपेरिमेंट, इट इज़ हेल्दी टू फिगर आउट वॉट एग्जैक्टली वर्क्स फॉर द वुमन, बट ऑल आई एम सेइंग इज़ डोंट स्ट्रेस योरसेल्फ विद साइज, डोंट स्ट्रेस योरसेल्फ विद पेनिट्रेशन, डोंट स्ट्रेस योरसेल्फ विद ऐसा ही. देर इज नो कंपल्शन. द आइडिया इज वॉट विल गिव माई पार्टनर द ऑर्गेजम ही और शी डिजर्व्स, और वो कीजिए. ऑफकोर्स कंसेंट होना चाहिए, रिस्पेक्ट होनी चाहिए दोनों के बीच में, दोनों की हाँ होनी चाहिए, तो ये ज़रूरी डेफिनेटली है. और दोनों हेल्दी होने चाहिए, तो ये डेफिनेटली ज़रूरी है. हेल्दी नॉट इन लाइक हाँ मैं तो हेल्दी हूँ, ऐसा नहीं. नो इन्फेक्शंस, यू आर नॉट, देर इज़ नथिंग दैट यू कैन हार्म योर पार्टनर विद. यू नो इन्फेक्शंस हमें काफ़ी टाइम पता भी नहीं होते हैं और हमारे अंदर इन्फेक्शंस होते हैं. तो सर्दी भी एक इन्फेक्शन है. यू नो देर आर लॉट ऑफ थिंग्स दैट यू नीड टू बी केयरफुल एंड रिस्पॉन्सिबल अबाउट वेन इट कम्स टू सेक्सुअल एक्टिविटीज़. लेकिन आज का मेन पॉइंट जो यू नो द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पॉइंट आई वॉन्ट टू शेयर विद यू इज़, जी स्पॉट है माना, मिथ नहीं है, लेकिन कोई एविडेंस भी नहीं है. ये ऑब्जर्वेशंस हैं और फीडबैक्स हैं जिसकी वजह से हमें मालूम है कि ये ऐसा कुछ है. अब ये किसी ने बीज डाल दिया है और काफ़ी वुमेन को लगा है कि नहीं, सो इट कैन बी कंडीशनिंग ऑल्सो, बट वी डोंट नो दैट. ऑल राइट, सो देर इज़ नो ठोस सबूत फॉर अ जी स्पॉट, बट इट इज़ हैपनिंग. लोगों को महसूस हो रहा है, औरतों को देर इज़ ऑर्गेजम दैट शी इज़ एक्सपीरियंसिंग. So we will say it's happening to some. लेकिन अगर आपको नहीं हो रहा है तो please टेंशन ना ले. डोंट फील कि आपके पास वो नहीं है. फोकस ऑन वॉट यू हैव एंड मेक यूज ऑफ दैट, क्योंकि शायद जिसके पास जी स्पॉट है उसके पास वो नहीं है जो आपके पास है. यू नो व्हाट आई एम सेइंग? तो कोई विमेन क्लिटोरिस रब करने से स्टिम्युलेट होती है, ऑर्गेजम मिलता है, किसी औरतों को नहीं होता है. सो वाई इवन कंपेयर? फोकस ऑन योर पार्टनर और पता करो कि उनको कैसे हो.
And are you okay giving it to your partner? So let it always be about giving. So, you know, टीम ए टीम बी, अगर टीम ए गिविंग पे फोकस करेगा तो टीम बी को भी गिविंग पे फोकस करना है. तो दैट इज वेयर दिस रिलेशनशिप विल वर्क. इट इज नॉट अबाउट आई लाइक इट दिस वे सो गिव इट टू मी लाइक दैट. नो, फोकस ऑन हाउ डू यू वॉन्ट इट, एंड वेन यू बोथ आर फोकसिंग ऑन हाउ यू वॉन्ट इट, देन देर इज नथिंग बट ऑर्गेजम दोनों के लिए. मैन वीमेन ऑल्सो ऑर्गेजम. So please wait for her to orgasm, because she can multiple orgasm. Even if she's she's got her orgasm, she can have her orgasm again. But you might take a little more time between two orgasms. So give it to her first. Let her at least feel one. And then, yes, she can still be stimulated for another one, while you can also prepare yourself for yours. तो ये थोड़ा डिस्टिंक्शन है. विमेन, इफ यू फील के मुझे तो ऑर्गेजम हो गया तो मेरा तो काम ख़त्म, ज़रूरी नहीं है. आपको तो देन है मल्टीपल ऑर्गेजम की, तो आपको तो एक के बाद एक के बाद एक के बाद, इट्स एन अमेजिंग फीलिंग, वो अलग बात है. बट सो यू हैव दैट एडवांटेज, सो फोकस ऑन योर मैन. यू माइट जस्ट गेट एन ऑर्गेजम, बट थोड़ा रेडी हो जाओ सेक्सुअल एक्टिविटी के लिए. काफ़ी औरतें रेडी ही नहीं होती है, उनको लगता है ये डर्टी है, ये ड्यूटी है. ये नहीं, ये तुम्हारे लिए है. ओके, उनको ऑर्गेजम मिल रहा है उनके लिए, आपका ऑर्गेजम कहाँ है? 60% ऑफ द वुमेन डोंट इवन नो अबाउट ऑर्गेजम. क्यों नहीं पता आपको? या तो मर्दों को भी नहीं मालूम होता है कि हाँ दे ऑल्सो हैव एन ऑर्गेजम, क्योंकि फिजिकल एविडेंस नहीं है ना. मेन के लिए तो फिर भी इजैक्युलेशन है. मेन एटलीस्ट इजैक्युलेट एंड देर इज अ फिजिकल एविडेंस ऑफ हिज ऑर्गेजम. वीमेन हैव नो फिजिकल एविडेंस अनलेस शी स्क्वर्ट्स, अनलेस के हाँ यू नो, अगर वो इजैक्युलेट कर सकती है या तो स्क्वर्टिंग कर सकती है तो अलग बात है, बट अदरवाइज देर इज नो एविडेंस. तो कभी कभी तो इवन मेन डोंट नो कि नो शी ऑल्सो नीड्स टू हैव हर ऑर्गेजम. उनका खत्म हो गया, उन्होंने यू नो देव रोल्ड ओवर एंड स्लेप्ट. इट्स नॉट फेयर, इट्स नॉट फेयर. सो फोकस ऑन ईच अदर्स ऑर्गेजम. माई ड्यूटी टूडे इज टू गिव यू द टाइम ऑफ योर लाइफ एंड देन सी द मैजिक. वेन देर इज कॉम्पिटिशन बिटवीन लाइक मैंने अच्छा जॉब किया या तुमने अच्छा जॉब किया, एंड इमेजिन द fulfillment you will have. Of course, orgasm mila, wo to fulfillment hua hi, lekin you did a good job by giving it to your partner. Imagine that fulfillment. Aur ye jo dusre pe focus karne ka funda hai na, wo aap dono ko nazdeek laega. And it will help you to stay committed to one another for the lifelong. Spice daliye, naya naya kijiye, aise educational platforms ka, you know, take advantage of these platforms and see how well you can do that. All right? So that was me with G-Spot for you guys and girls. A myth or reality, I don't care if it is giving me the stimulation and orgasm. I have it. I'm happy with it. And figure out whether your partner also has it or can get stimulated by it. All right? So keep the hearts going, guys. I want all your love. You've heard me and you can give me multiple hearts. So go and bring it on. Tab tak. थैंक यू संदीप एंड दर्शन. आई अच्छा लगा कि आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी एंड यू गॉट समथिंग आउट ऑफ दिस क्लास. और किसी को कोई क्वेश्चन है, लेट्स टेक अ कपल ऑफ मिनट्स और पता करें कि कोई क्वेश्चन है आपके पास मेरे लिए, तो दिस इज़ अ फैंटास्टिक टाइम टू रिप्लाई टू योर क्वेश्चंस. कोई कॉमेंट हो मेरे लिए, कोई क्वेश्चन हो मेरे लिए, प्लीज़ पुट इट इन द कॉमेंट्स बिलो एंड लेट्स सी इफ यू नो, let's see, no, I will be able to help you. So please put it down and I'm waiting for a couple of minutes. Till then, what I can share is, it is very disheartening, you know, sometimes, ke pata chalta hai ki har kisi ko sex chahiye, lekin hum basics bhi nahin karte hain, aur relationship between men and women have become just so distinct, you know, bahar ja rahe hain, affair kar rahe hain, alag-alag partners chahiye, lekin खुद के पार्टनर पे फोकस ही नहीं है. तो अगर आप रिसीविंग मोड पे हैं ना कि मुझे नहीं मिल रहा है, तो आपकी लाइफ ट्रबल में है उतना समझ लीजिए. अगर आपका शिफ्ट कर लो, अगर आप अपनी जगह और ये बोलो कि मैं दे कैसे सकूं,
फिर देखे आपकी रिलेशनशिप कैसे ब्लूम होती है. सो इट्स ऑल इन द माइंड, इट्स ऑल ओवर हियर. यू कैन चेंज द सिचुएशन यू आर इन इफ यू आर नॉट हैप्पी अबाउट इट. बट इफ यू आर हैप्पी अबाउट इट, देन फिगर आउट हाउ कैन यू इवन बी मोर हैप्पी अबाउट दिस एंड डू वॉट नीड्स टू बी डन राइट फॉर योर पार्टनर. राइट, सो थैंक यू राजीबा, आई एम ग्लैड दैट इट वॉज यूजफुल टू यू. कोई क्वेश्चन नहीं आया है मेरे लिए, सो आई एम अज्यूमिंग दैट यू ऑल हैव गॉट द इन्फॉर्मेशन यू वॉन्टेड. एंड डू नॉट फॉरगेट द हार्ट्स एंड डू नॉट फॉरगेट द फीडबैक दैट कम्स लेटर. बहुत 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 यूजफुल होता है आपका फीडबैक. थैंक यू सो मच वंस अगेन बॉयज एंड गर्ल्स फॉर कमिंग ऑन अ प्लेटफॉर्म विथ सच टॉपिक्स लाइक taboo topics, which is not taboo anymore, and being here with us. I am a super proud member of GOQII platform, and I'm glad that I can reach out to so many of you through one medium, and very very thankful for all of you to come over. 4500 log kahan milte hain jo ek saath aake ye information share, you know, like hearing me, interacting, letting me know aapke questions, mere answers. It's a fun platform, trust me. So keep coming up. Okay, thank God. Ma'am, after oral sex my throat feel a bit sore for a few hours. Udit, after every oral sex, after every time, does it feel like that? If yes, then just go and figure out whether she's cleaning herself before you start the oral, or there is something that is not suiting you. So maybe you could change it a little bit. I'll have to go into details now to figure out what is it that you're doing. And so it all depends with a lot of questions that come in. But what you need to check is the health of your partner. Few hours ke liye kya ho raha hai. Maybe you can gargle your mouth later. You can drink some water. Clean your mouth basically. And but if it is irritating you and it's not keeping you healthy, you need to find a different way, or you need to do something about it for sure. It should not be feeling sore. Sore is, and only why for a few hours? Now even I'm wondering. But let me talk to you on Arena. Udit, I have a lot of questions for you. I'm not sure if this platform is the right, no, I haven't done since then. I read it could, it could be unhealthy for you. So, of course, to ek hi baar kiya aur aapko sore laga. That is what I am judging from here. Ke ek hi baar aapne kiya aur sore ho gaya. So, if the partner is still the same, then figure out, maybe you can get her tested I hope I'm talking about a woman here. So whoever your partner is, get them tested and figure out ke healthy to hai. You know, the cleanliness is very, very important over here, before and after sex. So wo bhi thoda aap dhyan dijiye. Dono jan. I'm not just because you have a sore throat does not mean only she or he has to take care. Even you should take care of it. And I can understand that you haven't done that since. But don't just read. Figure it out ke kahan pe hai. Visit a doctor and figure out ke kahan pe issue ho sakta hai, okay? Let the tests be done, let the doctor examine both of you, and then probably, or shayad kuch aur hi ho, tab aap shayad bimar pad rahe ho, aapka immunity low ho gaya ho, if this is a one time thing that has happened. So your history needs to be taken to understand the case correctly, and then the professional will be able to help you. Either talk to me on Arena or go and show yourself to a doctor, and you should be able to figure out ke ye kyun hua. I'm assuming you're a very young boy who's tried it for the first time. I'm all assuming because I've not asked you questions. So do that and see how it goes for you, okay? All right, everybody, thank you so much once again for being here. Don't forget our hashtag, be the force. And that is exactly what GOQII is doing. They are the force behind not only us as coaches, but even to its participants and to the players, because they are genuinely doing a fantastic job. All my coaches, agar aap har ek video pe jaoge na, kya amazing coaches hain hamare, hamari kya team hai, kasam se bol rahi hu. Not only they are trying to make it fun for you and interactive for you, whether it's Hina with her yoga, whether it's Tufail with his muscle building and everything, whether it's Parvez out side, you know, with his marathon information for you. Doctors are here, celebrities are here. They are doing their best to give you the best. So
please be here and go through the videos even if you don't have time at that point in time. Lekin jab bhi time mile ek video to kahin na kahin aap dekh hi sakte ho 20-30 minutes ka, and trust me, you will have a holistic health. Correct? Alright guys, thank you so much, and I'll see you tomorrow 10 o'clock. Okay? Bye.